क्या तुम्हें चबाने की आवाज से बहुत गुस्सा आता है? अगर आता है तो तुम बुद्धिमान हो। रिसर्च से पता चला है कि कुछ लोग चबाने, थपथपाने और सांस लेने जैसे आवाज से बहुत चिढ़ जाते हैं। ऐसे लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं। ऐसे लोगों के ब्रेन का वो पार्ट ज्यादा एक्टिव होता है जो फोकस, इमोशंस और अवेयरनेस से लिंक होता है। साइंटिस्ट का मानना है कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये ब्रेन साउंड को अधिक डीपली प्रोसेस करता है। नॉइस को दबाने के बजाय ब्रेन उन पैटर्न्स और स्मॉल डिटेल्स को नोटिस करता है जिसे शायद अन्य लोग सुन भी नहीं पाते। अगर तुम्हें भी ऐसे साउंड से बहुत ज्यादा गुस्सा आता है तो समझ जाओ कि तुम्हारा आईक्यू बाकी लोगों से बहुत ज्यादा है।